किसान के पास एक हाथी होता है और यहाँ अमीर लड़की के पास एक टाइगर होता है। अमीर लड़की का टाइगर शहर से सोने की ईंटें लाता है, वही हाथी पास से ही सीमेंट की ईंटें लाता है। अमीर लड़की सोने की ईंटों से शानदार घर बनाती है, जबकि किसान सीमेंट की ईंटों से एक छोटा सा घर बनाता है। लेकिन अमीर लड़की किसान के घर को देखकर जोर जोर से हंसने लगती है। किसान उदास हो जाता है, लेकिन एक दिन चोर आकर सोने की सारी ईंटें को चुरा ले जाते हैं। फिर अचानक बारिश शुरू हो जाती है। अब अमीर लड़की किसान के पास जाती है और किसान लड़की और टाइगर को अपने घर में रहने देता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।